عن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه إذا كبر للصلاة حذو منكبيه وإذا أراد أن يركع وإذا رفع رأسه من الركوع وإذا قام من الركعتين فعل ذلك رواه البخاري حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے تکبیر تحریمہ کہتے وقت رکوع جاتے وقت رکوع سے سر اٹھاتے وقت اور دو رکعتوں سے اٹھتے وقت اپنے دونوں ہاتھ کندھوں کے برابر اٹھاتے تھے اس حدیث کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جزء رفع الیدین کے اندر ذکر کیا حاضرین کل میں نے آپ کے سامنے ایک موضوع چھیڑ کر کے بات کو ختم کر دیا تھا وہ یہ کہ عورت اور مرد کی نماز میں فرق عورت اور مرد کی نماز میں فرق پہلی بات آپ جان لیجئے عورت اور مرد کی نماز میں نماز کے مسائل میں پہلے نماز کے مسائل میں مسجد کے مسائل میں جہاں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرق بتایا ہے وہاں فرق ہے جہاں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرق نہیں بتایا ہے وہاں فرق نہیں ہے یہی ترازو ہے یہی میزان اسی میزان پر رکھ کر کے آپ آگے آنے والی باتوں کو سنیے اس سے پہلے دو حدیث ایک امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کردہ اور ایک امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی اس کو سن لیں پہلی حدیث اس کو بار بار آپ سنتے آئے ہیں حدیث یہ ہے صلوا کما رأیتمونی اصلی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگوں مجھے نماز جس طریقے سے پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو اسی طریقے سے نماز پڑھو صلو اس حدیث میں کہیں بھی یہ لفظ موجود نہیں ہے کہ اس میں عورتوں کے لیے کچھ خاص چیز ہے اور مردوں کے لیے کچھ خاص چیزیں نہیں ہے حدیث بالکل واضح ہے اور بالکل عام حدیث ہے صلو کما رأیتمونی اصلی مجھے جس طریقے سے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو اسی طریقے سے نماز پڑھو اگر ہماری ماں اور ہماری بہنیں اور عورتیں اور خواتین اسلام ان کے لیے کوئی الگ طریقہ ہے نماز پڑھے ہوئے کا تو ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً بتاتے آپ لیکن آپ نے اس حدیث کے اندر ایسا کچھ نہیں کہا ہے پہلی حدیث دوسری حدیث اتنی واضح ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی صحیح بخاری میں موجود ہے جلد نمبر 2-1 صفحہ حدیث نمبر 40 ذکر کیا ہے پتہ نہیں کہاں کی جلد ہے بہرحال بخاری کے اندر یہ حدیث موجود ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے منبر پر چڑھ کر کے نماز کا طریقہ بتایا کہاں چڑھ کر کے منبر پر چڑھ کر کے آپ نے نماز کا طریقہ بتایا کہ ہاتھ کیسے باندھے رفع الیدین کہاں کرے رکوع کیسے کرے ساری چیزیں آپ نے منبر پر بتائی بتانے کے بعد کیا بہترین لفظ آپ نے استعمال کیا اننی انما صنعت ھذا لتتموا بی ولتعلموا صلاتی میں یہ اس لیے کیا ہوں کہ تاکہ تم لتتموا بی میری اقتداء کرو تاکہ تم میری اتباع کرو آپ نے منبر پر طریقہ بتانے کے بعد جو لفظ استعمال کیا میں یہ طریقہ اس لیے منبر پر بتایا ہوں تاکہ تم یہ طریقہ مجھ سے سیکھو میری اتباع کرو اس طریقے میں ولتعلموا صلاتی اور میری نماز کو جان لو کیا بہترین لفظ ہے منبر پر چڑھ کر آپ نے طریقہ بتایا پورا طریقہ وہی ہے ہو بہو جو آپ اب تک سنے ہیں پڑھے ہیں اس پورے طریقے میں آپ نے کہیں بھی خواتین اسلام کے لیے الگ طریقہ نہیں بتایا دو حدیثیں اگر ہم کہتے ہیں کہ خواتین اسلام کے لیے نماز کا الگ طریقہ ہے تو نعوذ باللہ پھر بات وہاں جاتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھول ہو گئی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھول ہو گئی ہے اور آج میں نے جو آیتیں آپ کے سامنے پڑھی ہیں فلا ينظرون الی الابل کیف خلقت اس سورت کا نام کیا ہے جی سورہ غاشیہ اس سے پہلے کون سی سورت ہے سورہ اعلیٰ اس سورت کا نام سورہ اعلیٰ سورہ اعلیٰ کی ایک آیت کریمہ ہے اس میں اللہ فرماتا ہے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ آپ بھولتے ہیں وہ میں بھلاتا ہوں آپ بھولتے نہیں ہیں قرآن کھول کر دیکھیے ترجمہ مل جائے گا میں صرف مفہوم بتا رہا ہوں اگر ہم یہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھول گئے قرآن مجید کی اس آیت کی روشنی میں اللہ تبارک و تعالیٰ بھول گیا اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں تم کو بھلاتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ بھول گیا قرآن کھول کر کے دیکھیں تو اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ خواتین اسلام کا الگ طریقہ ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شاید بھول گئے ہوں گے
और आप भूले हो तो उससे डायरेक्ट अल्लाह तबारक व तआला भूल गया होगा। और जो अल्लाह की जात के बारे में यह अकीदा रखता है कि रब्बे कायनात भूलता है, फिर भी अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहुल हय्युल क्यूम यह भी पढ़ता है और यह कहता है कि थोड़ी देर के लिए भी ऊंग नहीं आती, और यह भी कहता है अल्लाह तबारक व तआला भूलता है, तो फिर उसका अकीदा क्या है? ए अल्लाह तबारक व तआला बेहतर जाने। बात बहुत दूर तक जाती है, बहुत दूर तक जाती है, लेकिन लोग समझते नहीं है, पता नहीं, बात लंबी जाती है, लोग नहीं समझते। बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी की इस हदीस में मर्दों के लिए जो तरीका बताया है उसी तरीके पर इक्तिफा किया है, आपने औरतों के लिए कोई खास तरीका नहीं बताया है। यहां बात मजबूत अपने जहनों में बिठा ले, चार चीजें ऐसी हैं जिसमें हमारे अकलमंद भाई, इसलिए कि मुहद्दिसीन इज़ाम ने इन लोगों के लिए यही लफ्ज इस्तेमाल किया है अहलुर राय, हदीसों की किताब में इनके लिए लफ्ज इस्तेमाल हुआ अहलुर राय, अकलमंद हजरात, हमारे मुसलमान वो अकलमंद हजरात, वो कहते हैं चार मकामात पर औरत की नमाज मर्द की नमाज से अलग, चार मकामात पर। पहला मकाम क्या है? हाथ उठाने में औरत मर्द से अलग है, हाथ उठाने में मर्द हाथ कान की लोलकियों को लगाकर उठाएगा, बात समझ में आ रही है? मर्द जब हाथ उठाएगा तो उसका हाथ जो है कान की लोलकी को लगेगा, लेकिन औरत जब हाथ उठाएगी तो वो सीने तक उठाएगी। पहला फर्क औरत और मर्द की नमाज में। दूसरा फर्क सजदे में, औरत जब सजदा करेगी तो औरत का पेट, मुझे माफ कीजिए जो है वो बता रहा हूं मैं, औरत का पेट उसकी रान से लगेगा, लेकिन मर्द जब सजदा करेगा तो मर्द का पेट उसकी रान से नहीं लगेगा, वो बिल्कुल अलग सजदा करेगा। ये दूसरा तरीका जो मर्द और औरत की नमाज में फर्क करता है। तीसरा हाथ बांधने में, हाथ बांधने में मर्द हाथ बांधेगा नाप के नीचे, हमारे अकलमंद मुसलमान कहते हैं, और औरत हाथ बांधेगी सीने पर। यह तीसरा तरीका मर्द और औरत की नमाज में फर्क। चौथी चीज जो मर्द और औरत की नमाज में फर्क है, बैठने का तरीका। जलसे इस्तिराहत, किसे बोलते भाई जलसे इस्तिराहत? बोलिए जरा इधर वाले, जलसे इस्तिराहत। हाँ, इस्तिराहत का माना है आराम, कितना बेहतरीन लफ्ज़ है जलसे इस्तिराहत। आखिरी तशहुद, आखिरी तशहुद में जब बैठते हैं उसमें अलग तरीका बताया गया है औरतों के लिए। तरीका यह है, दोनों पैर औरत अपने फैला के रखेगी, मर्द एक पैर को खड़ा करेगा और एक पैर को फैलाएगा। ये फर्क चार जगह पर औरत और मर्द की नमाज में हमारे मुसलमान अकलमंद साथी फर्क बताते हैं, हमारे अकलमंद हजरात जो है फर्क बताते हैं इन चार मकामात पर औरत की नमाज मर्द की नमाज से अलग। मैं पहले एक लफ्ज इस्तेमाल किया हूं, जहां पर हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्क बताया है वो फर्क हमें मंजूर, जहां हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्क नहीं बताया है वो फर्क हमको मंजूर नहीं है। चलिए इसी को रखकर के सामने तोलते, पहला लफ्ज जो आपने कहा हाथ उठाने में औरत सीने तक उठाएगी मर्द जो है कानों तक उठाएगा, इसकी दलील क्या भी है तुम्हारे पास? होना नहीं दलील, दलील देते हैं मौजमुल कबीर, इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अली की किताब है मौजमुल कबीर, उस किताब में पता नहीं नंबर लिखे 18 नंबर और 22, इस नंबर की हदीस में वो लिखते हैं हजरत वाइल इब्न हजर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए वाइल इब्न हजर, गौर से सुने इस हदीस को, ए वाइल इब्न हजर जब तुम नमाज पढ़ो तो अपने दोनों हाथों को कंधों तक उठाओ और औरतें अपने दोनों हाथ अपने सीने के बराबर उठाएं। कितनी अकल है इनकी देख लीजिए, एक तरफ ये कहते हैं मर्द को हाथ कानों तक उठाना चाहिए, हदीस पेश करते हैं वो हदीस जिसमें मर्द को कंधों तक की हदीस पेश की गई है और औरत के लिए सीने की हदीस। बात समझ में नहीं आई? नहीं, बात समझ में आ गई। हजरत वाइल इब्न हजर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है, उसमें यह पेश किया गया है कि मर्द कंधों तक उठाए और औरत सीने तक उठाए। पहले इस हदीस के बारे में इमाम तबरानी क्या कहते हैं, जो किताब के लिखने वाले किताब के राइटर जो है वो क्या कहते हैं? रवाहु तबरानी फिल कबीर फि हदीस इन तवील इन फी मनाकिब वाइल मिन तरीक मैमूना, इसमें एक औरत है हदीस बयान करने में, एक औरत है उनका नाम है मैमूना बिनते हजर। ये औरत कौन है बयान करने वालों को नहीं मालूम है, बीच में एक आ गई है, इसको अरबी जबान में हदीस की इस्तिलाह में मजहूल बोलते हैं, यानी नहीं मालूम, मालूम के मुकाबले में मजहूल। ये औरत कौन है नहीं मालूम है, जिस हदीस के अंदर एक ऐसा आदमी आ जाए जिसको लोग नहीं जानते हैं वो हदीस पर अमल करना जायज नहीं है, उस हदीस पर अमल करना जायज नहीं। मालूम यह हुआ यह हदीस ज़ईफ है, इस हदीस पर अमल नहीं कर सकते हैं। तो औरत को सीने तक हाथ उठाने की जो हदीस आपने पेश की है उस हदीस के अंदर एक औरत है, उनका नाम मैमूना बिनते हजर है, वो औरत मजहूल है, इसलिए यह हदीस काबिले कबूल नहीं है, यह हदीस काबिले कबूल नहीं है। चलिए यह दलील खत्म हो गई उनकी, यह दलील खत्म हो गई। दूसरी बात मैंने कहा सजदे के अंदर फर्क,
सजदे में फर्क के लिए क्या दलील पेश करते हैं? हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से हदीस पेश करते हैं कि हजरत हारिस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, जब औरत सजदा करे तो खूब सिमट करके अपनी दोनों रानों को मिलाकर सजदा करे। यह हदीस कहाँ मौजूद है अभी? यह हदीस जो है मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 270 पर 9 हदीस मौजूद है। हदीस इसमें क्या बताया गया है? हजरत अली फरमाते हैं, जब औरत सजदा करे तो खूब सिमट करके अपनी दोनों रानों को मिलाकर सजदा करे। इसके अंदर ये बताया गया है। चलिए इस हदीस के बारे में क्या कहा है। इस हदीस में एक आदमी है, उसका नाम है हारिस बिन अब्दुल्लाह अल आवर। पहले यह हदीस, इस हदीस के बारे में इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं। इस हदीस के बारे में इमाम मुस्लिम कौन है? इमाम मुस्लिम कौन है? जरा बताओ भी, जरा जोर से बोलो, इमाम मुस्लिम कौन है? सही मुस्लिम। सही मुस्लिम का मर्तबा क्या है? क्या कमजोर ईमान है, ताज्जुब होता है। अरे जरा डट कर बोलो, पहली किताब कुरान के बाद सही बुखारी, सही बुखारी के बाद सही मुस्लिम, सही मुस्लिम के लिखने वाले, जमा करने वाले हदीस इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं। क्या फरमाते हैं ये? इस हदीस के अंदर एक आदमी है, उस आदमी का नाम हारिस बिन अब्दुल्लाह अल आवर है। यह आदमी झूठा है। अगर हम बोलेंगे तो आप हमें मारेंगे, यकीनन मारिए आप, हमें बुरा भला कहिए, हम नहीं बोल रहे। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं कि एक आदमी इस हदीस के अंदर मौजूद है, उसका नाम हारिस बिन अब्दुल्लाह अल आवर है। वो आदमी झूठा है, कज्जाब है। झूठे आदमी की बात अगर आपको कबूल है तो आप अमल कीजिए, झूठे आदमी की बात अगर आपको कबूल है तो अमल कीजिए। दो बातें जो दो फर्क है। बहरहाल वक्त कुछ ज्यादा हो गया है, इंशाल्लाह कल मैं इस मुकम्मल मौजू को खत्म करने की कोशिश करूंगा। दो बातें जिसमें फर्क बताया गया था, हाथ उठाने का और सजदा करने का, दोनों फर्क अहादीस की रोशनी में गलत साबित हुए हैं। बाकी जो दो फर्क है मैं इंशाल्लाह कल बताऊंगा। अल्लाह से दुआ है अल्लाह तबारक व तआला हमें मसलकों को छोड़कर सही कुरान और हदीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वसल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम।